कभी बिच्छू आसपास घूमता दिखाई दे तो तुरंत उस पर शराब डाल देना, क्योंकि जैसे ही बिच्छू पर शराब डालोगे तो बिच्छू खुद को ही डंक मारकर मर जाएगा। लेकिन क्यों, चढ़ जाती है क्या उसे? तो देखो, शराब गिरने से बिच्छू का नर्वस सिस्टम हाइपर एक्टिव हो जाता है, जिससे वो पैनिक यानी घबरा जाता है और डिफेंस के तौर पर खुद को ही डंक मार लेता है। लेकिन सभी बिच्छू के साथ ऐसा नहीं होता है। अगर बिच्छू का जहर उसके ही बॉडी को नुकसान पहुँचाने वाला होता है तभी वो मरता है, वरना दर्द बर्दाश्त न कर पाने की वजह से सिर्फ बेहोश होता है। क्या आपको ये पता था? हमें कमेंट करके बताएं।